अगर तुम भी यही सोचते हो कि रोड रोलर बस एक भारी लोहे का ड्रम होता है जिससे रोड को दबाया जाता है, तो तुम गलत हो, क्योंकि इसके अंदर एक जीनियस इंजीनियरिंग छुपी होती है। दरअसल असली काम इसके भारी लोहे के पहिए नहीं करते, बल्कि इसके ड्रम जैसे पहियों के अंदर लगी एक एक्सेंट्रिक शाफ्ट करती है, जो ड्रम में तेज वाइब्रेशन पैदा करती है। ये ड्रम व्हील के बीच में लगी होती है, जिससे चलते वक्त पूरा ड्रम शेक करने लगता है। और जब इसके भारी ड्रम वाइब्रेशन के साथ रोड पर चलते हैं, तो रोड का मटेरियल अच्छी तरह कंप्रेस होकर बैठ जाता है और बजरी आपस में चिपक कर मजबूत रोड बनाती है। हालांकि पुराने जमाने के रोड रोलर्स में ये वाइब्रेशन वाली टेक्नोलॉजी नहीं थी, वो सिर्फ अपने वजन से सड़क को दबाते थे, जिससे रोड के अंदर कहीं कहीं खाली जगह छूट जाती थी और फिर वहीं से रोड उखड़ जाती थी। इसलिए इंजीनियर्स ने दिमाग लगाया और रोड रोलर के ड्रम्स में वाइब्रेशन सिस्टम डेवलप किया। मतलब इस वक्त एक मजबूत रोड बनाने के लिए काफी अच्छी टेक्नोलॉजी मौजूद है। अब कोई ऐसी टेक्नोलॉजी बने जो सड़क बनाने वालों का पेट भर सके, ताकि वो पूरा मटेरियल सड़क में लगाएं, ना कि खुद खाएं।